हेलो एवरीवन, वेलकम टू मॉमीज प्लांट इंडिया। मैं पल्लवी एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करने वाले हैं एक बड़ी प्रॉब्लम की जो बहुत ज़्यादा इरिटेट करता है बच्चों को, इनफैक्ट बड़े को भी बहुत ज़्यादा इरिटेट करता है। ये है सूखी खांसी। जी हाँ, हमेशा फील होता है कि गले में कुछ खिचखिचा हो रहा है और बहुत तेज़ खांसी होती है। बहुत ज़्यादा कफ नहीं होता, लेकिन गले में, थ्रोट में कुछ इन्फेक्शन होता है, उसकी वजह से सूखी खांसी बार बार होती है। बच्चे हो या बड़े हो, बिल्कुल भी रात में सो नहीं पाते हैं। रात के समय ये प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ जाती है। तो क्या इसका होम रेमेडी हो सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे प्रॉब्लम क्यों होता है। देखिए, कई बार होता है ठंड का मौसम होता है तो ठंड लग जाती है, जिसकी वजह से ये सूखी खांसी का प्रॉब्लम होता है। कई बार ऐसा होता है कि जो थ्रोट है उसमें कोई तरह की इन्फेक्शन हो गई है, इसकी वजह से भी सूखी खांसी होती है। और कई बार ऐसा देखा गया है पर्टिकुलर किसी विटामिन या मिनरल्स की कमी से भी ये खांसी का प्रॉब्लम रह जाता है। तो मैं कुछ होम रेमेडीज़ आज आपको बताऊंगी, ये ट्राई करें। अगर ये ट्राई करने के 1 हफ्ते तक आपकी खांसी कम नहीं होती है, तब आपको मान के चलना चाहिए कि ये जो प्रॉब्लम है वो किसी विटामिन की कमी से है, तो फिर आपको डॉक्टर को दिखना चाहिए। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है जो मैं हर बार करती हूँ। वीडियो अगर पसंद आएगा तो आपको पता है क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो कोई बात नहीं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ एक लाल रंग का बटन है, उसे ज़रूर दबाएं। तो चलिए फटाफट बात करते हैं कुछ होम रेमेडीज़ के बारे में। देखिए, सबसे पहली चीज़, मैं जो पहली होम रेमेडी बता रही हूँ वो 6 महीने से छोटे बच्चों के लिए। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको सिर्फ माँ का दूध पिलाना है, ऊपर का कुछ भी नहीं देना है। अगर बच्चे को सूखी खांसी काफ़ी लंबे समय तक रह जाती है तो आपको डॉक्टर को दिखाना है। बिकॉज़ माँ के दूध में कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जिससे छोटे मोटे जो इन्फेक्शन होते हैं वो अपने आप ठीक हो जाते हैं। लेकिन बच्चा चूँकि बहुत छोटा है, तो अगर ये प्रॉब्लम लॉन्ग टर्म तक पर्टेन करती है तो आपको डॉक्टर को दिखाना है। दूसरी चीज़, अब जो मैं रेमेडी बता रही हूँ वो बड़े बच्चों के लिए, बड़े बच्चे यानी 1 साल के ऊपर के बच्चों के लिए। इन्हें आप क्या कर सकती हैं, 1 चम्मच शहद में बराबर मात्रा में दालचीनी का पाउडर मिला के बच्चे को पिलाएं। हो सकता है बच्चे को बहुत पसंद नहीं आए, इसलिए स्टार्ट आप थोड़े से अमाउंट से करना, लेकिन जितना अमाउंट आप शहद लेंगे उतना ही अमाउंट आपको दालचीनी पाउडर लेना है। अगर ये प्रॉब्लम किसी बड़े घर के बड़े लोगों को है तो उनको आप 2 से 3 बार ये चीज़ ज़रूर दें। इससे क्या होता है कि जो थ्रोट की थोड़ी बहुत इन्फेक्शन हो जाती है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है। और यहाँ पे बार बार सूखी खांसी से क्या होता है, काफ़ी जो यहाँ का एरिया है काफ़ी छिल जाता है, तो पेन भी होता है, तो उसमें भी काफ़ी राहत मिलती है। तीसरी चीज़, जिनको भी सूखी खांसी हो उन्हें हमेशा आप गुनगुना पानी दें। ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, बिकॉज़ अगर ये ठंड की वजह से है तो बिल्कुल ही क्योर हो जाएगा। तो गुनगुना पानी आपको बिल्कुल ही देना है। चौथी चीज़, गार्गल करें। जी हाँ, नमक वाले पानी से आप बिल्कुल गार्गल करें। थोड़ा सा पानी आप गर्म कर लें, नमक डालें और गार्गल करें। इससे भी सूखी खांसी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। पाँचवीं चीज़, ये पाँचवीं चीज़ ये है जीरा का पानी। जी हाँ, आप ये 1 चम्मच जीरा आपको 1 गिलास पानी में खूब उबालना है। जब जीरा अच्छे से उबल जाए तो फिर आप उसे छान लें और ठंडा करके पिएं। ये भी बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है, सूखी खांसी में बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। इसके अलावा आप हल्दी पानी का सेवन कर सकते हैं। हल्दी दूध तो मैं हमेशा सजेस्ट करती हूँ, तो वो तो आपको लेना ही है, लेकिन हल्दी पानी भी सूखी खांसी में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। जैसे आपने 1 गिलास पानी लेना है, खूब गर्म करना, उसमें 1 चम्मच हल्दी मिला देना। जब वो अच्छे से बॉयल हो जाए तो उसे छान के पी लीजिए। तो ये भी काफ़ी इफ़ेक्टिव होम रेमेडी होता है, जो आपके बॉडी में थोड़ी बहुत इन्फेक्शन हो जाती है उसे ये बिल्कुल क्योर करता है। बिकॉज़ हल्दी जो है वो अपने आप में एक एंटीबायोटिक है, तो वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ में हेल्प करता है। तो ये पाँचों होम रेमेडीज़ है जो आपको ट्राई करनी है अगर बहुत ज़्यादा सूखी खांसी की प्रॉब्लम हो रही है। 1 हफ्ता ट्राई करें, रेगुलर ट्राई करें। अगर कोई फ़र्क नहीं लगे तो फिर आपको डॉक्टर को दिखाना है। बिकॉज़ कुछ दिन पहले मेरे घर में एक इंसिडेंट हुई थी। मेरे जो फादर इन लॉ है उनको सूखी खांसी की बहुत प्रॉब्लम थी। उन्होंने काफ़ी होम रेमेडीज़ ट्राई किया, लेकिन जब बिल्कुल भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ तो डॉक्टर के पास गए। तो डॉक्टर ने बताया उन्हें कोई पर्टिकुलर विटामिन की कमी थी, जिसकी वजह से सूखी खांसी की प्रॉब्लम हो रही थी। तो ये एक तरीका होता है, हमें समझना पड़ेगा कि प्रॉब्लम किस वजह से है। तो ये पाँचों होम रेमेडीज़ आप बिल्कुल ही ट्राई करें। आई होप जिनको भी ये प्रॉब्लम हो रही है अगर ये वीडियो देखेंगे तो उन्हें बहुत ही हेल्प मिलेगी। आई होप अगर ये वीडियो आप देखेंगी तो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। जिन्हें भी ये प्रॉब्लम हो रही है उन्हें वीडियो ज़रूर रिकमेंड करें। कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ बताना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और देखते रहें मॉम्स प्लांट इंडिया। थैंक यू।